સુરતના અલથાણ વિસ્તારમાં માતા પૂજા પટેલ અને તેના પુત્રના મોતનો મામલો વધુ ગુંચવાયો છે પોલીસે આ ઘટનાને હત્યા તરીકે જોતા માતા પૂજા પટેલ વિરુદ્ધ હત્યાનો ગુનો નોંધ્યો છે આ કેસમાં પોલીસને એફએસએલ રિપોર્ટ અને સીસીટીવી ફૂટેજમાંથી મહત્વના પુરાવા મળ્યા છે એફએસએલ રિપોર્ટ અનુસાર બાળક જાતે જ આટલી ઊંચી પાડી કૂદી શકે તેમ નહોતો જે દર્શાવે છે કે તેને ફેંકી દેવામાં આવ્યો હતો આ ઉપરાંત સીસીટીવી ફૂટેજમાં માતા અને પુત્રના પડવા વચ્ચે તેર સેકન્ડનો તફાવત જોવા મળ્યો હતો જે સામાન્ય રીતે એકસાથે થયેલા આપઘાતમાં જોવા મળતો નથી આ ઘટના બાદ પોલીસે સ્યુસાઇડ નોટ પણ જપ્ત કરી अलथान पुलिस स्टेशन में 3 सितंबर 2025 को एक बनाव बना था जिसमें कि एक महिला अपने कूद करके कर नाम ऋषु पटेल था, था उस केस में एडी की फरियाद ली गई थी और एडी की तपास के दौरान जब सीसीटीवी फुटेज हमने चेक किया तो ऐसा पाया गया कि महिला और उसके जो पुत्र हैं वो चार बज के तेईस मिनट इक्कीस सेकेंड पे ऊपर जाते हुए दिखते हैं फिर जब बालक गिरता है तो उस समय चार बज के छब्बीस मिनट चौबीस सेकेंड हो रहे हैं और फिर जब महिला गिरती है तो उस समय चार बज के छब्बीस मिनट सैंतीस से सेकेंड है तो बेसिकली ये तेरह सेकेंड बारह से तेरह सेकेंड का गैप बन रहा है और इस बेसिस पर ही हमने पहले ए डी दाखिल किया और फिर उसके बाद महिला के ऊपर मर्डर का गुना दाखिल किया गया सुसाइड नोट ही है वो ये बात कंफर्म कर पाना पॉसिबल नहीं है उनके ऊपर से जो एक कागज़ का टुकड़ा मिला है जिसमें से पेन का लखाना है इतना पता चल रहा है बट उसमें चूंकि इतना ब्लड लगा हुआ था और पानी था तो वो पढ़ पाना पॉसिबल नहीं था उसको उसको एफ से परीक्षण करा करके उसको सील करके कब्जे कर लिया गया और उसके बाद जो महिला की नेचुरल लखान है उसको लेकर के उसे एक साथ गांधीनगर नगर एफ रवाना कर दिया गया परिवार वालों का सबका निवेदन ले लिया गया अभी तक कोई भी एलिगेशन नहीं है और कोई भी सुसाइड का कारण अभी तक सामने नहीं आ आया गया आया है और तपास अभी भी जारी है उनके भी कोई अभी एलिगेशन नहीं है उनको भी की कोई शक वहम है ऐसा कुछ भी एलिगेशन नहीं है